हेलो दोस्तों, आज हम ला चुके हैं आपके पास 8 मॉसफेट की मशीन। ये देख सकते हैं 12 इंची 15 इंची कोई सा भी बजा सकते हो इससे आप बहुत ही कम पैसों में। दोस्तों ये सब देख सकते हो, ये सब कलर में भी मिल जाएगी आपको। ब्लैक कलर, वाइट कलर, ये वाइट कलर में है, देख लो। इसकी प्राइस हम अभी आपको बताने वाले हैं, बहुत ही कम पैसों में। बस ये आगे आपको एलईडी मिलेंगी, सब चीज़ अपने पास।